हेलो फ्रेंड्स, हाउ आर यू। मैं आप लोगों को एक एच पी G4 का लैपटॉप है। इसमें प्रॉब्लम है कि इसमें USB वर्क नहीं कर रहे हैं। तो मैंने आपको नेक्स्ट वीडियो में बताया था कि USB के दो तीन रीजन होते हैं। एक या तो सिग्नल की जो कॉइल होती हैं वो ख़राब होती हैं, तब भी USB काम नहीं करेंगे। और एक होता है सप्लाई के आधार पे, अगर सप्लाई नहीं पहुंचेगी पूरी 5 वोल्ट तो भी यही प्रॉब्लम आ गई। ठीक है, तो चलिए हम चेक करते हैं कि इसमें प्रॉब्लम है क्या। तो भैया इसमें मिनिमम बिल कितने का होना चाहिए इंश्योरेंस के लिए? मैं एक बार इसको आपको ऑन करके दिखाता हूँ। एक दिन को इसके होना चाहिए। जैसे स्टार वाला जो था मेरा 4 लाख से ऊपर का था पेमेंट। देखिए जी, आपने देखा लाइट ग्लो कर गई, मैंने कर दिया है। अब मैं इसको आपको ऑन करके दिखाता हूँ। अगर छोटा मोटा भी खर्चा हो मिनिमम 30 तो उसको बिल लग जाती है। देखिए आप लोग ऑन हो चुका है। अब मैं आप लोगों को इसके USB दिखाता हूँ। इसमें 1 GB की रैम लगी है भैया बस। देखिए ये USB वर्क नहीं कर रहा। ठीक है, तो इसमें आप लोग क्या करिएगा, हम सबसे पहले इसकी कॉइल चेक कर लेते हैं। जो सिग्नल की कॉइल हैं वो ठीक है या नहीं। अगर कॉइल ख़राब होंगी तो भी USB वर्क नहीं करेंगे। चलिए इसको बंद करते हैं और देखते हैं। इतना तो गैप होगा। हाँ इतना तो है। इतना तो नॉर्मली रहता ही है एक्सटेंड होती है। वो है वो लैपटॉप रख के पड़ा है वहाँ पे। मैंने कहा जब समस्या आ रही है तो लेके आना, फिर तो बाद में आएगा 2-3 महीने बाद। इतने में बैटरी की भी वारंटी ख़त्म हो रही है तेरे की। लेके आना जो कुछ करना है। इसमें थोड़ा कार्बन जम रहा है, इसलिए रुकिए मैं कार्बन साफ करता हूँ। चलिए देखते हैं। मेरे ख्याल से इसके कॉइल की सप्लाई वो ठीक होगी, क्योंकि इस पर कॉइल दी नहीं है, डायरेक्ट करंट दे दिया है। फिर भी देख लेते हैं। ठीक है, ओके, ये भी ओके। हम केवल एक ही USB पे चेक कर लेते हैं, क्योंकि एक चल गया तो जाहिर सी बात है। चलिए, दूसरा क्या होता है 5 वोल्ट, यानी कि इस पर पूरे केवल 5 वोल्ट आने चाहिए। जब तक 5 वोल्ट नहीं आएंगे तो हमारे USB वर्क नहीं करेंगे। चलिए हम वोल्टेज चेक कर लेते हैं। और कुछ चाहिए कीबोर्ड माउस वगैरह या CPU हो गया? मैंने बोर्ड ऑन कर दिया है। चलिए सप्लाई देखते हैं। बोर्ड कितने का इसका? बोर्ड होगा कम से कम इसका तेरा आप लोग कीबोर्ड की तरफ देखिए। 6.5-7 हल्की सी लाइट जल रही है, ब्लिंक हो रही है। ये देखिए जली थी, जल गई, चली गई। यानी कि कभी तो कीबोर्ड बोल रहा है, कभी नहीं बोल रहा है। अब ये गई। चलिए हम वोल्टेज चेक करते हैं। ये पिन ग्राउंड होती है, 2 सिग्नल होती हैं। हमको 5 वोल्ट चेक करना है इस पर। देखिए फ्रेंड्स कितने वोल्टेज आ रहे हैं। कितने 2 GB तो इसमें आई थी। 2 GB मैंने डाली थी इसमें। तो वोल्टेज कितने आ रहे हैं आप लोगों ने देखा।
3 पॉइंट कुछ आ रहे हैं, तो यानी हमारी यूएसबी वर्क नहीं करेंगे, यानी कि इसमें वोल्टेज की प्रॉब्लम है, वोल्टेज प्रॉपर नहीं आ रहे। तो इसके लिए इसमें एक आईसी दी होती है 8 टन की, वो इसके बैक साइड में होती है। चलिए हम बोर्ड को बैक साइड करके देखते हैं उधर वोल्टेज आ रहे हैं या नहीं, वो आईसी में प्रॉब्लम है या फिर आगे कोई और प्रॉब्लम है। आईसी पे वोल्टेज आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, ठीक है, इसके इनपुट साइड पे, ठीक है। किसी पे 100 आ रही है, किसी पे 180 आ रही है। इस पे 100 है, इससे पहले 170 है। सेलर का खेल है। 6 कंडीशन है वो। अरे 6 ना चाहिए, 10 देखिए आप लोग, ये आईसी होती है इसकी, ये इनपुट साइड और ये आउटपुट साइड है। इनपुट पर देखते हैं आते हैं कि नहीं आ रहे हैं, इनपुट साइड में वोल्टेज आ रहे हैं, ठीक है। अब इसके आउटपुट साइड चेक कीजिए कितने आ रहे हैं, 3.90 आ रहे हैं, 89 वगैरह, यानी कि प्रॉपर 5 वोल्ट नहीं आ रहे हैं। तो क्या प्रॉब्लम है, ये आईसी खराब है। आप इसमें 2 काम कर सकते हैं, या तो इस आईसी को रिप्लेस कीजिए किसी स्क्रैप से, या फिर एक जंपर की मदद से इसको ओके कर दीजिए। तो मैं आप लोगों को एक जंपर की मदद से ओके करके दिखाता हूँ, चलिए देखते रहिए आप लोग, मैं करके दिखाता हूँ क्या काम बनता है या नहीं। ऐसा एक जंपर वायर ले लीजिए, इसको इस पर शोल्डर लगा लीजिए, ठीक है। अब इसमें जंपर लगाइए इसको, सादा कैबिनेट के साथ वो वाला 2 या 3 मिनट लगते हैं पूरा होने। हाँ मुझे बैरिस्टिक मुश्किल आधा घंटा 8 मिनट की लैब है और 512 GB एसएसडी है। ये करूँ बताओ, और आसूस का बोर्ड है। भैया राइजन में कौन सा? इसकी इनपुट से आउटपुट की साइड जंपर लगा दीजिए, ठीक है। और बीच, ये याद रखिएगा, इसकी बीच की पिनों पर ही हमको जंपर लगाना है, साइड वाली पिनों पर जंपर नहीं लगाना। राइजन 3500 है, नहीं राइजन 3500 है। देखिए आप लोग, और सुनो, जंपर लग चुका है इस साइड से उस साइड, यानी कि आप लोगों को 4 पिन होती हैं इस साइड, 4 उधर, इनकी बीच की पिनों पे आप सिम जंपर कर दीजिए। अब चलिए देखते हैं। होगा नहीं मैं तो भाई i3 फोर्थ से दबा सको ना, एक रैम निकालो, दूसरी भी गायब हो जाए। हाँ पकड़ गया है, मुझे यूं आइडिया है कि वो 2 GB की तो थी, 2 GB की मैंने एक्स्ट्रा डलवाई थी और वो मैंने उस लड़के की में डलवा दी हाथरस वाले सिस्टम में। आपके सामने यही चलिए मैं बोर्ड ऑन करता हूँ और देखते हैं काम बनता है या नहीं। जी सामान के साथ बोर्ड ऑन हो गया है, अब वोल्टेज देखते हैं। बताऊं 5 वोल्ट आ चुके हैं और आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा यूएसबी पे लाइट जल चुकी है। चलिए इसको बंद चालू करके देखते हैं। चलो मैं चल रहा हूं। हाँ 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 2 मिनट हो गए, ऑर्डर करूं ना, क्या हूं फिर मैं आप लोगों ने देखा वोल्टेज आ चुके हैं, पर यूएसबी प्रॉपर काम नहीं कर रही। अब आप लोग क्या करिएगा, चलिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। आप लोग इसमें इस आईसी को हटाइए,
आईसी को रिमूव करिए यहाँ से। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ रिमूव करके, क्योंकि देखा आप लोगों ने यूएसबी तो काम कर गया पर अटक अटक के कर रहा है, यानी कि कभी आ रहा है कभी नहीं आ रहा है। प्रॉपर आना चाहिए नम लॉक। आप जितने बार बटन दबाओगे उतने बार बल्ब जलना चाहिए। क्या वो प्रोबोट का कब का हो गया? पैसे में मतलब तो पता नहीं जल्दी तो मैं सामने नहीं आवाज की एक बार बोल सकता है गायम तो उससे कह रहा थी कि अर्जेंट है ये सारे केस पर क्यों नहीं बता रहा है। और बस अब इस पे जंपर दोबारा से मारिए। इसके लिए कोई व्यवस्था करी ये भी अभी देना है वापस। अरे हाँ गाड़ी में तुम सही थे। हमने बोल दिया तुम्हारे नाम पे चढ़ा हुआ है ना जी, भाई साहब से बोल दियो। चलिए ऑन करते हैं। इसमें फिलहाल में कीबोर्ड खराब था पिछली बारी। अब देखते हैं काम बना या नहीं। देखिए आप लोग, अब कितना रह गया इसका? अभी कहीं से पेमेंट नहीं आ रहा मेरा, सब पता पड़ा है। ये 2 महीने तो इतने बढ़िया दिया यार। फ्रेंड्स आप लोगों ने देखा सप्लाई नहीं बननी थी इसमें, मैंने सप्लाई तो बना दी पर यूएसबी अभी प्रॉब्लम दे रहे हैं। तो आप लोग क्या करेगा? पहले पेमेंट करने को सप्लाई बन चुकी है, यूएसबी यानी कि वर्क कर चुके हैं पर फिर भी अटक रहे हैं। चलिए आप एक काम कीजिएगा, मैं करता हूँ, आप उसको देखिए बस। बिल्कुल मत लाना। इसको ध्यान से थोड़ा साफ कर दीजिए, क्योंकि हो सकता है इसका कोई पिन शॉर्ट कर रही हो मॉइस्चर की वजह से। चलिए अब ऑन करके अब देखते हैं क्या अभी भी वही दिक्कत है या कुछ हुआ। मैंने ऑन कर दिया है, मैं लगाता हूँ। फिलहाल बल्ब जल गया है, बंद नहीं होना चाहिए, हर बार जलना चाहिए। देखिए आप लोग, ओके बन गया काम, हर बार काम करेगा। बस मैंने बताया था यही होना चाहिए कि जब जितने बार आप बटन दबाओ उतने बार लाइट ग्लो करना चाहिए। तो आप लोगों ने इसमें क्या सीखा? इसमें आप लोगों ने ये सीखा यूएसबी काम नहीं कर रहे थे, कॉइल ठीक थी, सप्लाई नहीं बन रही थी, ऐसे ख़राब थी। मैंने उस पर जंपर लगा दिया, 5 वोल्ट बन गए, आईसी से काम बन गया। पर फिर भी थोड़ी थोड़ी प्रॉब्लम आ रही थी। तो हम लोगों को करना चाहिए, यूएसबी की जो बैक साइड होता है, ये सिग्नल की पिन जो होती है बीच में, ये दोनों, इन पे क्या है मॉइस्चर जम जाता है। तो जिसकी वजह से इसके जो सिग्नल निकलते हैं ना, वो सिग्नल आपसी में ब्रेक हो जाते हैं। तो आप लोगों को कोई भी बोर्ड हो ऐसा, उसके यूएसबी को ऊपर से थिनर डाल के या पेट्रोल डाल के अच्छे से साफ़ कर देना चाहिए, तो आपका काम बन जाएगा। दूसरा यूएसबी देखते हैं। ठीक है, आप लोगों ने देखा ना। अगर आप लोगों को फुल रिपेयरिंग सीखनी है, फुल इंजीनियर बनना है, तो आप मुझे सब्सक्राइब कीजिए, मुझे कमेंट कीजिए। मैं आप लोगों को कॉन्टैक्ट नंबर भी दे दूँगा, इससे कोई दिक्कत नहीं है। मैं और यूट्यूबरों की तरह आप लोगों को टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। मैं आप लोगों को साफ और लाइव वीडियो दिखाऊँगा। माना मेरे पास अभी क्लियर वीडियो नहीं दे पा रहा हूँ मैं, पर आगे आप लोगों का साथ रहा तो मैं आप लोगों को क्लियर वीडियो दूँगा कैमरे के थ्रू। अभी तो मैं सिर्फ ऐसा ही बना रहा हूँ, थोड़ा सा अभी मेरा चैनल न्यू है, इस वजह से मैं चाहता हूँ कि आप लोग जो भी हैं हमारे देश के, सब लोग
अपना लैपटॉप रिपेयर करें, खुद इंजीनियर बनें। जो लोग बच्चे नहीं कर पाते हैं, मानिए जिनके पास 1-1 लाख रुपया कोर्स होता है, दिल्ली में जो बैठे हैं यूट्यूबर हैं और भी काफ़ी जो कोर्सेज़ करा रहे हैं, जो आप लोग नहीं सीख पाते हैं, उन लोगों के लिए मैंने ये चैनल चालू किया है। आप लोग इसको देख के इंजीनियर बनिए, मुझसे जुड़िए, कॉन्टैक्ट नंबर लीजिए। मैं आप लोगों को कम से कम में फ़ीस में कोर्स भी कराऊँगा, ठीक है। ये नहीं कि लोगों को इतना लाखों रुपया लेके वो समय बर्बाद करते हैं, उसके बाद भी आप लोग रिपेयरिंग नहीं सीख पाते हैं ठीक प्रॉपर तरीके से। यूट्यूब पे वीडियो काफ़ी आती हैं, कुछ लोग रिपेयरिंग करते हैं सामने पर, वो ऐसे ही है, फेक होती हैं, कुछ सही भी होती हैं। मैं किसी का कुछ कहूँगा नहीं, मुझे तो अपने आप से मतलब है। चलिए मैं इसको बंद करता हूँ। आप लोग ऐसे ही मुझे सपोर्ट करिए तो मैं आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी वीडियो डालता रहूँगा। मैंने ये फ़ोल्डर आप लोगों के साथ शेयर किया है। मेरा मकसद सिर्फ यही है कि आप लोग देखें और कुछ सीखें, ठीक है। मार्केट में जाते हैं, काफ़ी पैसा खर्च करते हैं, इसीलिए कोर्स करने के लिए जाते हैं दिल्ली वगैरह में, तो काफ़ी पैसा मांगते हैं वो। उसके बाद भी श्योरिटी नहीं होती है कि आप लोग सीख जाओगे या नहीं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लोगों का सपोर्ट चाहिए मुझे और कुछ नहीं। मैं आप लोगों की पूरी हेल्प करूँगा, मदद करूँगा। आप लोग एनी टाइम कॉल भी कर सकते हैं। मैं आप लोगों को फ़ोल्ड भी बता दूँ और भी बताऊँगा, ठीक है। और भी चीज़ें दिखाऊँगा मैं आप लोगों को काफ़ी। ये नहीं कि मैं यही लैपटॉप है, एप्पल वगैरह के जो भी बोर्ड आते हैं मैं आप लोगों को पूरे लैपटॉप से कहूँगा। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।